क्या नाम है आपका? मनीरा आलिया से रंगून वाला। आपको क्या इशू था? जो नी के पीछे में जो पोर्शन है वो पोर्शन में बहुत ही पेन हो रहा था। अच्छा, तो यहाँ जॉइंट एंड स्पाइन क्लिनिक के बारे में आपको रेफरेंस कहाँ से मिला? ये हमारे हस्बैंड को किसी ने नंबर दिया था, उनके फ्रेंड सर्कल में से, तो उनके हिसाब से हमको रेफरेंस मिला। ओके, तो जब आप आए थे यहाँ पे ट्रीटमेंट करवाने के लिए तब परसेंटेज वाइज आपका पेन कितना था? 100% पेन था, मतलब हम चल भी नहीं सकते थे। और आफ्टर ट्रीटमेंट? बहुत फ़र्क लग रहा है, हमारा पैर जैसे रिलैक्स हो गया वो। तो अभी परसेंटेज वाइज अगर जैसे पूछा जाए तो क्या परसेंटेज आप दोगे? तकरीबन 20% से भी कम पेन है, 80% पेन हमारा चला 80% गया है। चला गया। ओके, थैंक यू।